रात के सन्नाटे में हवाएं जैसे किसी राज को बयां कर रही थीं। चांदनी पूरे आंगन में बिखरी हुई थी और उसके बीच बैठा आरव बार बार अपने फोन की स्क्रीन पर उस नाम को देख रहा था, सिया। उसका दिल मानो बार बार यही कह रहा था, कब तक छुपाऊं ये एहसास उससे, कब तक अपने दिल की बात दबाकर जीता रहूं। कॉलेज की लाइब्रेरी में किताबों के बीच से एक नर्मसी आवाज गूंजी, सिया, माफ कीजिए, ये किताब आप पढ़ रहे हैं। आरव ने नजर उठाई, सामने एक लड़की खड़ी थी। लंबे खुले बाल, चेहरे पर हल्की मुस्कान और आंखों में मासूमियत। आरव हल्की हिचकिचाहट से, हाँ, लेकिन अगर आपको चाहिए तो मैं बाद में ले लूंगा। सिया हंसते हुए, नहीं, आप पढ़िए, मैं इंतजार कर सकती हूँ। उसकी मुस्कान ने जैसे आरव के दिल में जगह बना ली। उस दिन के बाद से किताबें बहाना बन गईं और मुलाकातें आ। कई महीने बीत गए, दोनों की दोस्ती गहरी होती चली गई, लेकिन आरव का दिल दोस्ती से आगे निकल चुका था। एक शाम दोनों कैंटीन में बैठे थे। सिया, आरव, तुम हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हो? कुछ है जो तुम कह नहीं पाते। आरव ने उसकी आंखों में देखा। दिल तो किया सब बयां कर दे, मगर होंठ चुप रहे। आरव मुस्कुराकर, कुछ बातें चुप रहकर भी समझी जाती हैं। सिया उसकी बात सुनकर हल्का सा शर्मा गई, मगर उसने भी आगे कुछ नहीं कहा। बारिश की रात थी। सिया कॉलेज की छत पर खड़ी होकर बारिश की बूंदों को महसूस कर रही थी। तभी आरव आया। आरव, सिया, ठंडी लग जाएगी, चलो नीचे चलते हैं। सिया हंसते हुए, तुम भीगने से इतना डरते क्यों हो? बारिश कितनी खूबसूरत होती है। आरव ने उसका हाथ पकड़ लिया। आरव धीरे से, खूबसूरत तो तुम हो, सिया, बारिश तो बस बहाना है। सिया का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। सिया धीरे से, आरव, क्या तुम? आरव उसकी आंखों में देखते हुए, हाँ सिया, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। उस दिन से जब पहली बार तुम्हें लाइब्रेरी में देखा था, हर लम्हा, हर पल तुम ही मेरे ख्यालों में रहती हो। सिया की आंखों में आंसू थे, मगर वो खुशी के आंसू थे। सिया हाथ दबाकर, आरव, मैं भी तुमसे मोहब्बत करती हूँ, बस तुम्हारे कहने का इंतजार था। उस दिन से उनकी दुनिया बदल गई। हर मुलाकात में जैसे वक्त थम जाता। एक बार सिया बीमार हो गई, हॉस्टल के कमरे में लेटी थी। आरव पूरी रात उसके पास बैठा रहा। सिया कमजोर आवाज में, तुम इतनी फिक्र क्यों करते हो? आरव पलकों से आंसू पोंछते हुए, क्योंकि तुम्हारे बिना मेरी जिंदगी अधूरी है। अगर तुम मुस्कुराती नहीं हो तो मेरा दिल रोता है। सिया ने उसका हाथ पकड़ लिया और फुसफुसाई, तुम ही मेरी मोहब्बत हो आरव, लेकिन मोहब्बत कभी आसान नहीं होती। सिया के पापा ने उसकी शादी कहीं और तय कर दी। सिया रोते हुए आरव से मिली। सिया आंखों में आंसू, आरव, मुझे नहीं पता मैं क्या करूं। पापा का कहना है कि मैं उनका फैसला बदल नहीं सकती। आरव का दिल टूट गया, मगर उसने सिया का चेहरा पकड़कर कहा, आरव, सिया, अगर मोहब्बत सच्ची है तो कोई हमें अलग नहीं कर सकता। मैं लड़ूंगा, दुनिया से भी और तकदीर से भी। आखिरकार सिया ने हिम्मत दिखाई और अपने पापा के सामने खड़ी हो गई। उसने साफ कहा कि वो सिर्फ आरव से ही शादी करेगी। उसकी आंखों के आंसू और उसके प्यार की सच्चाई देखकर उसके पापा मान गए। उस रात सिया ने आरव से कहा, सिया, मुस्कुराते हुए देखा, मोहब्बत जीत गई। आरव ने उसे बाहों में भर लिया और कहा, मोहब्बत कभी हारती नहीं सिया, क्योंकि मोहब्बत खुदा होती है। बरसात की रात के बाद से उनकी मोहब्बत और भी गहरी हो चुकी थी। अब हर लम्हा जैसे सिर्फ एक दूसरे के नाम लिखा हो। एक रात सिया और आरव कॉलेज की छत पर बैठे थे। चांद आसमान में था और हल्की ठंडी हवा उनके चेहरे को छू रही थी।
सिया धीरे से आरव, अगर जिंदगी ऐसे ही थम जाए तो कितना अच्छा होगा न। आरव मुस्कुराते हुए उसकी आंखों में देखते हुए, जिंदगी थमे या न थमे, मैं चाहता हूँ हर लम्हा तुम्हारे साथ हो। सिया ने उसके कंधे पर सिर रख दिया। उस पल दोनों खामोश थे, मगर उनकी खामोशी में भी मोहब्बत गूंज रही थी। एक दिन सिया लाइब्रेरी में पढ़ रही थी। आरव चुपके से आया और उसके सामने बैठ गया। सिया हंसते हुए, तुम्हें पढ़ाई से ज्यादा मुझे देखने की आदत हो गई है। आरव शरारत से, क्या करूं? किताबों में शब्द मिलते हैं, लेकिन तुम में मेरी जिंदगी मिलती है। सिया उसके शब्द सुनकर शर्मा गई। उसने किताब बंद की और धीरे से कहा, आरव तुम मेरी सबसे बड़ी कमजोरी हो और सबसे बड़ी ताकत भी। रात को दोनों घंटों फोन पर बातें करते। सिया तुम्हें नींद नहीं आती क्या? आरव नींद आती है, लेकिन तुम्हारे बिना अधूरी लगती है। सिया मुस्कुराते हुए, तो क्या मैं हर रात तुम्हें लोरी गाऊं? आरव हंसते हुए, लोरी नहीं, बस अपनी आवाज सुनाती रहो। मेरी नींद भी तुम्हारी मोहब्बत में खो जाए। एक दिन सिया बिना बताए कहीं चली गई। आरव पूरे कॉलेज में उसे ढूंढता रहा। जब मिला तो उसकी आंखों में आंसू थे। आरव गुस्से और दर्द से, तुम्हें पता है मैं कितना डर गया था, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? सिया आंसू पोंछते हुए, माफ करना आरव, मैं बस अकेले रहना चाहती थी। कभी कभी लगता है कि ये मोहब्बत इतनी खूबसूरत क्यों है, कहीं खो न जाए। आरव ने उसके आंसू पोंछे और कहा, सिया मोहब्बत खोती नहीं, मोहब्बत हमेशा जिंदा रहती है। जब तक मेरी सांसें चलेंगी तुम मेरी मोहब्बत रहोगी। एक शाम दोनों झील के किनारे बैठे थे। सूरज ढल रहा था। सिया धीरे से, आरव अगर कभी हालात हमें जुदा कर दें तो? आरव ने उसका हाथ कसकर थाम लिया। आरव तो मैं हालात से लड़ जाऊंगा, मोहब्बत को कभी हारने नहीं दूंगा। तुम मेरी आदत हो, मेरी धड़कन हो, मैं तुम्हें खोने का ख्याल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। सिया की आंखें भर आईं। उसने आरव की छाती पर सिर रख दिया और बोली, अगर मोहब्बत की कोई तस्वीर होती तो वो सिर्फ तुम होते। आरव कभी कभी वो दोनों घंटों बिना कुछ कहे बस एक दूसरे को देखते रहते। आरव सिया के बालों में उंगलियां फिराता और सिया उसकी धड़कनों को सुनती। उस खामोशी में भी ऐसा लगता मानो पूरी दुनिया की बातें हो गई हों। उनकी मोहब्बत शादी की मंजिल तक नहीं पहुंची, लेकिन उनकी रूहें हमेशा के लिए एक दूसरे में बंध गईं। उनका रिश्ता उन बंधनों से कहीं आगे था जो समाज तय करता है। वो प्यार था, सच्चा, गहरा और अनंत। क्लासरूम में जब सब पढ़ाई में डूबे रहते, तब आरव की नजरें सिर्फ सिया पर होती। सिया भी हर बार जब पीछे मुड़कर देखती तो उसकी आंखों में आरव को सिर्फ मोहब्बत ही दिखती। सिया हौले से, ऐसे क्या देख रहे हो? आरव धीमे स्वर में, देख रहा हूँ कि खुदा ने अपनी सबसे खूबसूरत दुआ मेरे सामने बिठा दी है। सिया शर्म से झुक जाती, मगर उसकी मुस्कान सब बयां कर देती। एक शाम हॉस्टल खाली था। सिया अकेली बैठी थी। आरव चुपके से आया और उसके सामने खड़ा हो गया। सिया चौंक कर, अरे तुम यहाँ? अगर किसी ने देख लिया तो? आरव मुस्कुराते हुए, तो कह दूंगा, मैं अपनी मोहब्बत से मिलने आया हूँ। सिया का दिल धड़क उठा। उसने धीरे से कहा, आरव ये पागलपन है। आरव उसके करीब आते हुए, हाँ ये पागलपन ही तो मोहब्बत है। सिया ने उसके सीने पर हाथ रखा, मानो उसकी धड़कनों को महसूस करना चाहती हो। सिया धीरे से, ये धड़कनें मुझे सुकून देती हैं। आरव फुसफुसाकर, और मेरी हर धड़कन सिर्फ तुम्हारा नाम लेती है। कभी कभी जब आरव क्लास में नहीं आता तो सिया बेचैन हो उठती। वो पूरे कैंपस में उसे ढूंढती रहती। जब मिलता तो उसके चेहरे पर गुस्से और प्यार का अजीब सा मिश्रण होता। सिया नाराजगी में, कहाँ थे तुम? पता है मैं कितनी परेशान हो गई थी। आरव हल्के से मुस्कुराकर, परेशान मतलब तुम्हें मेरी परवाह है? सिया आंखों में आंसू लिए, परवाह?
ये तो मेरी सांसों जैसा है आरव। अगर तुम सामने न हो तो सब अधूरा लगता है। आरव ने उसके आंसू पोंछे और अपने हाथों में उसका चेहरा लेकर कहा, सिया, तुम्हारी ये आंखें अगर नम हो जाएं तो मेरी पूरी दुनिया वीरान हो जाती है। एक दिन दोनों कॉलेज फेस्ट में भीड़ के बीच खो गए। सिया डर गई। तभी आरव ने उसका हाथ थाम लिया। आरव, जब तक मैं हूँ तुम्हें कोई छू भी नहीं सकता। सिया ने उस पल उसकी पकड़ को कसकर थाम लिया। सिया, धीमे स्वर में, काश ये हाथ कभी छूटे ही नहीं। आरव उसकी आंखों में देखते हुए, ये हाथ अब सिर्फ तुम्हारे लिए है, जिंदगी भी तुम्हारे लिए है। एक रात दोनों झील किनारे बैठे थे। हवा ठंडी थी, पानी पर चांद की परछाई थी। सिया चुप थी, आरव भी, लेकिन उनके हाथ आपस में जुड़े थे। सिया ने धीरे से कहा, आरव, क्या मोहब्बत ऐसी ही होती है? बिना कुछ कहे सब समझ आ जाता है। आरव ने उसकी ओर देखा और कहा, हाँ सिया, मोहब्बत खामोशी से भी बोलती है। तुम्हारी चुप्पी भी मेरे दिल की धड़कन बन जाती है। सिया मुस्कुराई और उसकी छाती पर सिर रख दिया। उस पल आरव को लगा कि पूरी दुनिया थम गई है और बस उनकी मोहब्बत रह गई है। उनकी मुलाकातें अब इबादत जैसी लगती। हर नजर, हर स्पर्श, हर खामोशी में मोहब्बत का समंदर बहता था। आरव अक्सर कहता, सिया, तुमसे मोहब्बत मेरी आदत नहीं, मेरी पहचान है। और सिया जवाब देती, आरव, अगर मोहब्बत खुदा है तो तुम मेरे लिए खुदा हो। उनकी मोहब्बत शादी तक नहीं पहुंची, लेकिन उनकी रूहें हमेशा के लिए जुड़ गईं। वो एक दूसरे के लिए दुआ बन गए, एक दूसरे की सांस बन गए। ये मोहब्बत न खत्म होने वाली थी, न हारने वाली, ये बस जीने का सहारा थी।